हेलो एवरीवन, लेट्स डिस्कस अबाउट द हेयरिंग टेस्ट। यदि कोई पर्सन कंप्लेन कर रहा है कि उसको हेयरिंग डिफेक्ट है, अच्छे से सुनाई नहीं देता है, तो हम उसकी हिस्ट्री प्रॉपर लेते हैं कि टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल का एग्जामिनेशन करते हैं और फिर हम हेयरिंग टेस्ट करते हैं। हेयरिंग टेस्ट में हम सबसे पहले करते हैं फिंगर फ्रिक्शन टेस्ट। हम ऐसे पर्सन को साइलेंट रूम में लेके जाते हैं और दोनों ही फिंगर्स के को आपस में इस तरीके से रब करते हैं और उसके कान के साइड में हम उसको लेके जाते हैं और उससे पूछते हैं, आईज उसकी क्लोज कराते हैं, उससे पूछते हैं क्या उसको ये साउंड सुनाई दे रहा है, फ्रिक्शन सुनाई दे रहा है फिंगर का। तो ये टेस्ट आजकल ऑब्सोलीट हो गया है। वॉच टेस्ट में भी हम उसको साइलेंट रूम में लेके जाते हैं, आईज क्लोज करने कहते हैं और जो टिक टिक की साउंड आती है वॉच से उसको हम कुछ 3 मीटर 4 मीटर के डिस्टेंस से उसको सुनाते हैं और पास लाते जाते हैं और उससे पूछते हैं क्या सुनाई दे रहा है। दैट इज ऑल्सो ऑब्सोलीट टेस्ट नाउ। स्पीच टेस्ट भी है। स्पीच टेस्ट में क्या होता है कि 6 मीटर की दूरी से नॉर्मली विस्पर सुनाई देता है, नॉर्मल कन्वर्सेशन जो है 12 मीटर की डिस्टेंस से सुनाई देता है। हम जनरली 6 मीटर में ही देखते हैं, 6 मीटर की डिस्टेंस से हम उसको विस्पर करते हैं और उससे पूछते हैं कि सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, या फिर हम थोड़ा आगे आते हैं और देखते हैं कि उसको कितनी दूरी पे विस्पर सुनाई दे रहा है। तो दैट इज स्पीच टेस्ट। So all these 3 tests are obsolete now. Now commonly test which we are using, that is tuning fork test. ट्यूनिंग फोक टेस्ट में आपने ट्यूनिंग फोक देखा होगा कि इसमें इस तरीके से 2 prong होते हैं, एक स्टेम होता है और हमेशा हमको स्टेम को पकड़कर इसको होल्ड करना होता है। बच्चे कॉमनली इसको prong को टच करते हैं, तो यदि हम इसको वाइब्रेट करते हैं तो इसके वाइब्रेशन जो है सीज हो जाएंगे। यदि हम इसको prong को पकड़ेंगे तो हमें इसको स्टेम को पकड़ के ही होल्ड करना होता है। अब वाइवा में जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमको हियरिंग टेस्ट के लिए विच फ्रिक्वेंसी साउंड भी प्रिफर फॉर द हियरिंग टेस्ट। तो हम 512 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी का ट्यूनिंग फोक ही यूज करते हैं फॉर हियरिंग टेस्ट। तो व्हाई वी चूज दिस मच फ्रिक्वेंसी ओनली। तो हम इसको ही इसलिए प्रिफर करते हैं क्योंकि इसमें मोर साउंड होता है देन वाइब्रेशन, इसलिए बेटर हर्ड होता है। यदि हम इसे कम फ्रिक्वेंसी का, लोअर फ्रिक्वेंसी का साउंड यूज करते हैं तो उसमें मोर वाइब्रेशन होता है डाउन देन साउंड, तो ये बेटर फेल्ट होता है देन हर्ड। इसमें टेक्टाइल वाइब्रेशन ज्यादा होंगे साउंड के कंपैरिजन में, तो ये बेटर फेल्ट होगा, इतने अच्छे से सुनाई नहीं देगा। और इसमें मोर टोन डिके टाइम होता है, बहुत जल्दी ये सीज हो जाएंगे, बहुत देर तक ये चलते रहेंगे, तो हम अर्ली नहीं कर पाएंगे इस टेस्ट को। इसमें मोर टोन डिके टाइम होता है। फिर नेक्स्ट है, यदि हम इससे हायर फ्रिक्वेंसी का ट्यूनिंग फोक यूज करते हैं तो उसकी हायर फ्रिक्वेंसी होती है, उसमें शॉर्टर डिके टाइम होता है, तो इतनी जल्दी वाइब्रेशन सीज हो जाते हैं, साउंड आना बंद हो जाता है इतनी जल्दी, तो उसको अप्रिशिएट करना और हियर करना मुश्किल होता है। तो हमको बेटर है कि हम 512 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी का ही ट्यूनिंग फोक प्रेफर करते हैं। तो ये जनरली वाइवा में पूछा जाता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट जो टेस्ट है दैट इज रिनीज टेस्ट। रिनीज टेस्ट, तो रिनीज टेस्ट क्या है? रिनीज टेस्ट में हमको सबसे पहले क्या करना होता है, जैसे ये हमारा ट्यूनिंग फोक है, ट्यूनिंग फोक होता है, तो ट्यूनिंग फोक को हमने रिनीज टेस्ट में क्या करना है, ये हमारा ट्यूनिंग फोक है, ये उसका स्टेम है, इस स्टेम पकड़ के हमको इसको होल्ड करना होता है और इसको हमको हमारे हाइपोथिनर में, सपोज ये हमारा ट्यूनिंग फोक है तो इसको हमें अपने हाइपोथिनर एरिया में से हिट करके उसको वाइब्रेशन जनरेट करने पड़ते हैं और फिर हम उसमें ट्यूनिंग फोक का जो बेस होता है उसको सेम वाले एरिया से पकड़ते हैं और उसके बेस को हम मेस्टॉइड प्रोसेस में रखते हैं सब्जेक्ट की। हम पहले ही सब्जेक्ट को कह देते हैं कि जैसे ही उसको वाइब्रेशन सुनाई देंगे बेस में जो हम मेस्टर्ड प्रोसेस में रख रहे हैं, उसको जैसे ही साउंड सुनाई देना बंद हो जाए हम उसको कहेंगे कि वो हमको फिंगर रेज करके बताए कि साउंड आना बंद हो गया है। अब जैसे ही उसको साउंड आना बंद हो जाएगा या वाइब्रेशन फील होना बंद हो जाएगा, हम इमिडिएटली उसके प्रोंग को, ये जो 2 प्रोंग हैं, हमको इमिडिएटली उसके ईयर के सामने रख देना होता है। पहले हम उसके पीछे उसको मेस्टोइड प्रोसेस में उसकी स्टेम को रखेंगे, ये स्टेम है तो हम उसकी स्टेम को रखेंगे, स्टेम का ये जो बेस वाला पार्ट है वहां पे रखेंगे मेस्टोइड प्रोसेस में। तो जैसे ही साउंड आना बंद हो जाएंगे हम इसके ये जो 2 प्रोंग हैं जिनमें वाइब्रेशन हो रहे हैं हमको इन फ्रंट ऑफ द ईयर उसको ला देंगे।
और हम उसको पूछेंगे कि अब क्या वाइब्रेशन फील हो रहे हैं, साउंड आ रहा है, और वो यदि हाँ कहता है, इट मीन्स कि अब बोन कंडक्शन होना बंद हो गया था, उसके बाद भी उसको अब एयर के थ्रू कंडक्शन हो रहा है, इट मीन्स कि उसका एयर कंडक्शन इज बेटर देन बोन कंडक्शन। तो एयर कंडक्शन क्या होता है, एक्सटर्नल ईयर से मिडिल ईयर के थ्रू साउंड ट्रांसमिट होते हैं, दैट इज एयर कंडक्शन। बोन कंडक्शन क्या होता है, स्कल बोन के थ्रू कॉक्लिया और कॉक्लियर नर्व में साउंड ट्रांसमिट होते हैं, दैट इज नर्व से जो कंडक्शन होता है। तो यदि एयर कंडक्शन में डिफेक्ट हो तो हम कंडक्टिव डेफनेस कहते हैं, और बोन कंडक्शन में डिफेक्ट है तो हमको सेंसरी न्यूरल डेफनेस कहते हैं। तो रिनीज टेस्ट में हमने उसकी स्कल बोन पे रखा, उसको साउंड आना बंद हो गया, सब्जेक्ट को हमने उसके इन फ्रंट ऑफ ईयर रखा, अभी साउंड उसको फील हो रहे हैं, वाइब्रेशन फील हो रहे हैं, इट मींस एयर कंडक्शन इज बेटर देन बोन कंडक्शन। तो दैट इज द नॉर्मल कंडीशन जिसमें एयर कंडक्शन बेटर देन बोन कंडक्शन होती है। इसको हम हमेशा रिनीज टेस्ट पॉजिटिव कहेंगे। यदि नॉर्मल है, एयर कंडक्शन बेटर देन बोन कंडक्शन है, तो हम इसको हमेशा रिनीज टेस्ट पॉजिटिव कहते हैं। तो यहाँ पे ये याद रखने वाली बात है कि नॉर्मल टेस्ट को हम पॉजिटिव टेस्ट कह रहे हैं। अब यदि कंडक्टिव डेफनेस है, हमने उसका स्टेम को बेस ऑफ द स्कल में रखा, बेस वेट प्रोसेस में रखा, अब उसको यहाँ पे साउंड आ रहा था, फील हो रहा था, जब आना बंद हो गया उसने हमको इंडिकेट किया, हमने इमीडिएटली इन फ्रंट ऑफ द ईयर उसको वाइब्रेशन फील कराया और उससे पूछा कि वाइब्रेशन फील हो रहे हैं, और उसने कहा कि नहीं हो रहे हैं, इट मीन्स कि ईयर कंडक्शन प्रॉपर नहीं है, इट मीन्स कि कंडक्टिव डेफनेस है। तो कंडक्टिव डेफनेस में हम देखें, कंडक्टिव डेफनेस में बोन कंडक्शन इज बेटर देन एयर कंडक्शन होता है, मतलब एयर कंडक्शन नहीं हो रहा है। जब बोन कंडक्शन सीज हो जाता है तो उसके बाद एयर कंडक्शन नॉर्मली सुनाई देता है, लेकिन इसमें नहीं दे रहा है, इन दैट केस दैट इज रिनीज टेस्ट नेगेटिव, जो कि कंडक्टिव डेफनेस का केस है। अब सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में क्या होता है कि जब हम बेस ऑफ द बोन में रख रहे हैं स्टेम ऑफ द ट्यूनिंग फोक को, तो उसको सुनाई नहीं दे रहा है प्रॉपर, क्योंकि बोन कंडक्शन क्या होता है, वो डायरेक्टली स्कल ऑफ द बोन से डायरेक्टली कॉक्लिया में ट्रांसमिट होता है और कॉक्लियर नर्व के थ्रू जाता है। अब यदि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है तो बोन कंडक्शन तो प्रॉपर होगा नहीं, तो यदि हम उसको एयर कंडक्शन इन फ्रंट ऑफ यहाँ रखेंगे ईयर के सामने, तो उसको सुनाई देगा, लेकिन उसको बोन के थ्रू सुनाई नहीं देगा, वाइब्रेशन नहीं मिलेंगे। मतलब सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में भी क्या केस होगा, एयर कंडक्शन ज्यादा बेटर होगा बोन कंडक्शन से, बोन कंडक्शन में उसको नहीं सुनाई देगा। तो एयर कंडक्शन बेटर देन बोन कंडक्शन नॉर्मल में भी है और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में भी है। दोनों ही केस में हमको रिनीज टेस्ट पॉजिटिव मिलेगा, वाइल इन कंडक्टिव डेफनेस बोन एयर कंडक्शन प्रॉपर नहीं होगा, बोन कंडक्शन बेटर देन एयर कंडक्शन होगा। तो दैट इज द केस ऑफ रिनीज टेस्ट। तो रिनीज टेस्ट में हमको क्या पता चलता है कि कंडक्टिव डेफनेस है या नॉर्मल है या सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है। लेकिन हम इसमें ये डिफरेंशिएट नहीं कर पाते हैं कि नॉर्मल है या सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, क्योंकि दोनों ही कंडीशन में हमें एयर कंडक्शन बेटर देन बोन कंडक्शन है। तो हम नॉर्मल और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस को डिफरेंशिएट करने के लिए हमको नेक्स्ट टेस्ट करना होता है, दैट इज वेबर्स टेस्ट। तो अब हम वेबर्स टेस्ट देखते हैं। बिफोर दैट, फॉल्स निगेटिव रिनीज टेस्ट क्या होता है। फॉल्स निगेटिव रिनीज टेस्ट का मतलब है कि रिनीज टेस्ट नेगेटिव आ रहा है, हमको दिख रहा है कि बोन कंडक्शन बेटर देन एयर कंडक्शन, लेकिन वो फॉल्स है, ये कंडीशन कंडक्टिव डेफनेस की नहीं है, फॉल्स आ रहा है ऐसा। तो ऐसा कब मिलेगा, जब सीवियर सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है। यदि सपोज फॉल्स निगेटिव आ रहा है, मतलब बोन कंडक्शन हमको बेटर लग रहा है, लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि बोन कंडक्शन तो बेटर नहीं होना चाहिए, सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है सीवियर। तो बोन तो कॉक्लियर नर्व के थ्रू ट्रांसमिट करता है, कॉक्लिया के थ्रू ट्रांसमिट करता है, और नर्व तो डिफेक्टिव है, तो बोन कंडक्शन कैसे बेटर मिल रहा है। तो ये इसलिए हो रहा है कि जब हम स्टेम को मेस्टोइड प्रोसेस पे रखते हैं, स्कल बोन पे रखते हैं, तो साउंड जो है वो बेटर ईयर में उसका इंट्राक्रेनियल ट्रांसमिशन हो जाता है, कुछ साउंड जो है वो अपोजिट ईयर में इस तरीके से इंट्राक्रेनियल ट्रांसमिशन हो जाता है, और अपोजिट ईयर के थ्रू उसको बोन के थ्रू उसका ट्रांसमिट हो जाता है, अपोजिट ईयर की बोन के थ्रू अपोजिट ईयर की कॉक्लियर नर्व के थ्रू उसका ट्रांसमिशन हो जाता है। तो हमको बोन कंडक्शन बेटर देन ईयर कंडक्शन मिलता है, जबकि वो फॉल्स कंडीशन है, जबकि उसको सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, बोन कंडक्शन उसका बेटर नहीं है, लेकिन अपोजिट ईयर की वजह से उसको बोन कंडक्शन बेटर देन एयर कंडक्शन मिलता है। तो ये फॉल्स नेगेटिव रिनीज टेस्ट होता है।
512 हर्ट्ज का ट्यूनिंग फोक लेना है आपको, इसको स्टेम से पकड़ना है, प्रोंग्स को टच नहीं करना है और अपने हाइपोथिनार एम्बुलेंस में इस तरीके से स्ट्रोक करना है और पेशेंट के मेस्टोइड प्रोसेस में आपको इसका बेस रखना है और सब्जेक्ट से पूछना है कि इसको वाइब्रेशन फेल्ट हो रहे हैं, और जब वाइब्रेशन फेल्ट होना बंद हो जाए तो उसको हैंड रेस करना है। बंद हो गए, हाँ, उसके इन फ्रंट ऑफ ईयर रख देना है। अभी फील हो रहे हैं वाइब्रेशन, इट मीन्स कि एयर कंडक्शन इज बेटर देन बोन कंडक्शन। It is case of normal in which air conduction is better than bone conduction. It is also present in the sensory neural hearing loss in which air conduction is better than bone conduction, while in the conductive hearing loss opposite happens, bone conduction is better than air conduction. अब हम डिफरेंशिएट कैसे करेंगे कि नॉर्मल और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस की कंडीशन में हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, उसके लिए हमें वेबर्स टेस्ट देखना होगा। वेबर्स टेस्ट में हम क्या करते हैं, वेबर्स टेस्ट में हमको क्या करना होता है कि सपोज ये हेड है, आई है, तो हमको क्या करना पड़ता है, ये हमारा ट्यूनिंग फोक है, ये इसका स्टेम है, ये बेस वाला पार्ट है, तो हम उसको वर्टेक्स में उसके तरीके से पोजीशनिंग करते हैं। मतलब हम ये इसका ये वाला पार्ट जो है, बेस वाला पार्ट है, वो उसके हम वर्टेक्स वाले एरिया में यहाँ रखते हैं। कुछ कंडीशन में हम यहाँ भी रख सकते हैं। हम यहाँ वर्टेक्स वाले पार्ट में उसका बेस रखते हैं ट्यूनिंग फोक का, और हम उस सब्जेक्ट से पूछते हैं कि उसको सबसे पहले हम उसको हिट करके वाइब्रेट करेंगे ट्यूनिंग फोक को, और उसका बेस हम रखेंगे अपने सब्जेक्ट के वर्टेक्स वाले रीजन पे, और हम उसको पूछेंगे कि किस ईयर में उसको बेटर वाइब्रेशन फील हो रहे हैं, साउंड क्लियर हो रहा है बेटर। यदि वो दोनों ही ईयर में बोलेगा कि नॉर्मल उसको सुनाई दे रहा है, दैट इज नॉर्मल कंडीशन, नॉट लेटरलाइज, वाइब्रेशन लेटरलाइज नहीं हो रहा है किसी भी तरफ, दोनों ही साइड में इक्वल साउंड हियर हो रहे हैं, दैट इज नॉर्मल वेबर टेस्ट। अब कंडक्टिव हियरिंग लॉस की कंडीशन में क्या होगा, इट लेटरलाइज टू द पुअर ईयर। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि जब हम बेस यहाँ पे रख रहे हैं और पुअर ईयर में उसको, या जो वर्ड्स जो कि हमने रिनीज टेस्ट में देखा था जिसमें डिफेक्टिव ईयर है, उसमें उसको बेटर सुनाई दे रहा है। तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जिस ईयर में उसको डिफेक्ट है वहां पे एनवायरमेंटल की कोई भी नॉइज एंट्री नहीं ले रही है, तो एयर कंडक्शन के थ्रू वहां पे कोई भी एनवायरमेंट की नॉइज या एनवायरमेंटल वॉइस नहीं एंट्री ले रही है। लेकिन जो वर्टेक्स पे हम बोन के थ्रू कंडक्शन करा रहे हैं वो यहाँ से यहाँ जा रहा है और डायरेक्ट कॉक्लिया में जा रहा है, तो वहां पे नॉइज, एयर के थ्रू कोई नॉइज नहीं है, तो ये वाला साउंड जो बोन के थ्रू जा रहा है वो बेटर हर्ड होगा। दैट्स व्हाई इन कंडक्टिव हेयरिंग लॉस इट लेटरलाइज टू द पुअर ईयर, क्योंकि पुअर ईयर में एनवायरमेंटल नॉइज एंट्री नहीं हो रही है, तो बेटर साउंड हेयर होगा। अब यदि हम सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस की बात करें तो ये उस ईयर में लेटरलाइज होगा, हम वर्टेक्स पे रखेंगे तो वो उस ईयर में लेटरलाइज होगा जो नॉर्मल ईयर है, रिनीज टेस्ट में जो हमको नॉर्मल ईयर मिला था, बिकॉज नो साउंड ट्रांसमिशन बाय बोन कंडक्शन इन वर्ड्स ईयर ड्यू टू द नर्व डेफनेस। अब यदि सीवियर न्यूरल हियरिंग लॉस है वर्ड्स ईयर में, तो यदि हमने यहाँ पे रखा, ये वाला कान हमारा डिफेक्टिव है, ईयर डिफेक्ट है पेशेंट का, तो यहाँ से साउंड यदि बोन के थ्रू जाए भी, लेकिन यहाँ कॉक्लियर डिफेक्टिव है, नर्व डिफेक्ट है, तो बोन के थ्रू भी ट्रांसमिशन तो होगा नहीं, तो सिर्फ जो नॉर्मल ईयर है वही ट्रांसमिशन होगा। तो यदि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है तो वो लेटरलाइज हो जाएगा नॉर्मल ईयर में, और कंडक्टिव हियरिंग लॉस है तो वो लेटरलाइज हो जाएगा साउंड टू द पुअर ईयर। तो वेबर टेस्ट में हमको बोन कंडक्शन करते हैं हम, और उसमें साउंड किस तरफ लेटरलाइज हो रहा है उसके थ्रू हम आइडेंटिफाई करते हैं कि वो नॉर्मल है, कंडक्टिव डेफनेस है या सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है। स्पेशली हमको रिनीज टेस्ट में ये कंफ्यूजन था, कंडक्टिव डेफनेस तो हम रिनीज टेस्ट में बता रहे थे, हमको ये कंफ्यूजन था नॉर्मल और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस को हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, क्योंकि दोनों ही कंडीशन में एयर कंडक्शन बेटर देन बोन कंडक्शन था, तो उसको हम डिफरेंशिएट करेंगे वेबर्स टेस्ट से, क्योंकि वेबर टेस्ट में यदि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस होगा तो वो नॉर्मल ईयर में इलेक्ट्रोलाइज होगा, उसको नॉर्मल ईयर में ज्यादा अच्छा सुनाई देगा, लेकिन यदि नॉर्मल कंडीशन है तो उसको दोनों ही ईयर में नॉर्मल सुनाई देगा या इलेक्ट्रोलाइज नहीं होगा। तो हम वेबर टेस्ट से डिफरेंशिएट कर लेंगे नॉर्मल को, सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। 512 हर्ट्ज ऑफ ट्यूनिंग फोक, हमको इसको स्टेम से पकड़ना है और अपने हाइपोथिनार इम्यूनेस में इसको स्ट्रोक करना है और पेशेंट को इंस्ट्रक्शन देना है कि हम इसको
वाइब्रेट करने के बाद उसके वर्टेक्स एरिया में रखेंगे और उसको बताना है कि कौन से ईयर में उसको वाइब्रेशन फील हो रहे हैं, किसी एक तरफ फील हो रहे हैं, दोनों में इक्वल फील हो रहे हैं। ओके, हमने इसको वाइब्रेट किया और उसके वर्टेक्स पे रखा। कौन से ईयर में फील हो रहे हैं वाइब्रेशन ज़्यादा? If in this condition it is equal on both side, it means it is not lateralized. This is the normal condition. लेकिन यदि रीनीस टेस्ट में एयर कंडक्शन बेटर देन बोन कंडक्शन था, हमको कंफ्यूजन था कि ये नॉर्मल ईयर है या सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस, तो यदि ये लेटरलाइज होता है नॉर्मल ईयर में तो इट मीन्स कि वो सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, और यदि वो डिफेक्टिव ईयर में लेटरलाइज हो रहा है इट मीन्स कि कंडक्टिव डेफनेस है। अब नेक्स्ट टेस्ट इज एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन। एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन में हमको सिर्फ हम बोन कंडक्शन देख रहे हैं। इसके लिए हमको जो रिनीस टेस्ट में था, हम उसमें क्या करवा रहे थे, उसको मेस्टोइड प्रोसेस में रखते थे बेस को, फिर हम ट्यूनिंग फोक के प्रोंग्स को उसी के ईयर के सामने रख के हम एयर कंडक्शन लिखते हैं। इस कंडीशन में हमको नहीं करना, हमको सिर्फ उसका जो बेस है ट्यूनिंग फोक का वो हम मेस्टोइड प्रोसेस में रखेंगे और बोन कंडक्शन देखेंगे, और उसको कहेंगे कि एक हैंड से वो अपने ट्रैगस को ऑक्लूड कर लेगा। तो इस कंडीशन में ट्रैगस ऑक्लूड कराना है मेस्टोइड प्रोसेस पे। सपोज ये ईयर है, यहाँ पीछे इसकी मेस्टोइड प्रोसेस है, तो यहाँ पे ये प्रोंग है। इस तरीके से हमको ट्यूनिंग फोक रखना है बेस पे। तो उसको कहेंगे कि ट्रैगस को ऑक्लूड कर ले। बेस में हमने स्कल बेस जो है ट्यूनिंग फोक का हमने मेस्टोइड प्रोसेस पे रखा, और हम उसको बोलेंगे कि क्या उसको वाइब्रेशन फील हो रहे हैं। यदि उसको वाइब्रेशन फील होना बंद हो जाए, हम इमीडिएटली उसको एग्जामिनर के में रख देंगे मेस्टोइड प्रोसेस में, और उससे कंपैरिजन करेंगे। यदि इफ एग्जामिनर हियर द साउंड व्हाइल पेशेंट स्टॉप हियरिंग, यदि पेशेंट को बोन कंडक्शन में हियरिंग बंद हो गई थी, वो हैंड रेज करके आपको इंडिकेट करेगा, आप इमीडिएटली उसी ट्यूनिंग फोक को अपने, यदि आपका ईयर नॉर्मल है, नॉर्मल फंक्शनिंग है, तो इमीडिएटली आप अपने मेस्टोइड प्रोसेस पे रखोगे। और अब यदि आपको सुनाई दे रहा है, मतलब आपका बोन कंडक्शन ज्यादा बेटर है, उसको बंद हो गया फिर भी आपको सुनाई दे रहा है, इट मीन्स सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है पेशेंट को। तो एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन से हमको समझ आ जाता है। तो रिनीस टेस्ट में हम एग्जामिनर से कंपेयर नहीं करते हैं, लेकिन एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन में हम पेशेंट के बोन कंडक्शन को एग्जामिनर के बोन कंडक्शन से कंपेयर करते हैं। लेकिन इसमें एग्जामिनर का हम मानते हैं कि एग्जामिनर का बोन कंडक्शन या एयर कंडक्शन जो है वो नॉर्मल होना चाहिए। तो हम बोन कंडक्शन से कंपेयर कर रहे हैं एग्जामिनर की एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन। इसमें हम एयर कंडक्शन के बारे में कोई भी कुछ भी नहीं बता सकते, ये एब्सोल्यूट बोन कंडक्शन। इसी तरीके से स्वाबैक टेस्ट भी है। स्वाबैक टेस्ट में भी हमको सेम करना है, एग्जामिनर से कंपेयर करना है। यदि पेशेंट का, इसमें हमको लेकिन ट्रैगस ऑक्लूड नहीं करना है। यदि पेशेंट का बोन कंडक्शन इक्वल टू बोन कंडक्शन ऑफ द एग्जामिनर है, मतलब पेशेंट को बोन से ट्रांसमिशन होना बंद हो गया, उसने इंडिकेट किया, आपने इमीडिएटली एग्जामिनर खुद के मेस्टोइड प्रोसेस पे रखता है, उसको भी वाइब्रेशन नहीं आ रहा है, मतलब दोनों को ही नहीं आ रहा है, दोनों का ही बोन कंडक्शन इक्वल है, दैट इज द नॉर्मल कंडीशन। लेकिन यदि पेशेंट को बोन कंडक्शन प्रॉपर हो रहा है, उसके बाद उसने एग्जामिनर पे रखा, एग्जामिनर को सुनाई नहीं दिया, और पेशेंट का बोन कंडक्शन ज़्यादा बेटर है, उसकी लेंथनिंग हो रही है एग्जामिनर के कंपैरिजन में। यदि एक बार हमने यहाँ पे रखा और उसको आना बंद हो गए सब्जेक्ट को, और एग्जामिनर ने रखा, एग्जामिनर को भी नहीं आ रहा है, लेकिन अब उल्टा करके देख रहे हैं, एग्जामिनर के कंपैरिजन में पेशेंट का बोन कंडक्शन ज़्यादा बेटर है, इट मीन्स पेशेंट को कंडक्टिव डेफनेस है। कंडक्टिव डेफनेस की वजह से पेशेंट का एयर कंडक्शन नहीं हो रहा है, एनवायरमेंटल कोई नॉइज नहीं आ रही है, तो उसको बेटर हियरिंग हो रही है थ्रू बोन कंडक्शन। तो पेशेंट की बोन कंडक्शन की जो हियरिंग है वो एग्जामिनर के कंडक्शन से ज़्यादा बेटर हो जाएगी, दैट इज कंडक्टिव डेफनेस। अब हमें सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस की बात करें, तो पेशेंट का बोन कंडक्शन, यदि सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, उसकी नर्व में डिफेक्ट है, तो बोन कंडक्शन के थ्रू भी उसकी हियरिंग नहीं होगी, ट्रांसमिशन नहीं होगा। पेशेंट का बोन कंडक्शन लेस देन एग्जामिनर बोन कंडक्शन, मतलब यदि बोन कंडक्शन नहीं हो रहा है, उसको वाइब्रेशन फील नहीं हो रहे हैं, और एग्जामिनर ने अपने मेस्टोइड प्रोसेस पे रखा तो उसको सुनाई दे रहा है, इट मीन्स पेशेंट का बोन कंडक्शन लेस देन एग्जामिनर बोन कंडक्शन, एंड दैट इज सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। सो दैट इज द स्वाबैक टेस्ट। दिस इज 512 हर्ट्ज ऑफ ट्यूनिंग फोक। इसमें हमको
पेशेंट का बोन कंडक्शन कंपेयर करना होता है एग्जामिनर के कंडक्शन से। अगेन हमको इसको हिट करना है, स्टेम से पकड़ना है, पेशेंट के बोन में रखना है। यदि उसको वाइब्रेशन फील होना बंद हो जाए, उसको कहना कि वो इंडिकेट करे। बंद हो गया? हाँ हो गया। जब पेशेंट को बंद हो जाए तो उसको एग्जामिनर के ऊपर रख के करना है। यदि पेशेंट को बंद हो चुका था और एग्जामिनर को भी नहीं सुनाई दे रहा है, इट मीन्स कि ये नॉर्मल है। लेकिन यदि पेशेंट को सुनाई दे रहा है और एग्जामिनर को सुनाई नहीं दे रहा है, इट मीन्स कि पेशेंट का बोन कंडक्शन मोर देन एग्जामिनर है। इट मीन्स दिस इज द एयर कंडक्शन डिफेक्ट, कंडक्टिव डेफनेस। और यदि पेशेंट को बंद हो गया और एग्जामिनर को भी सुनाई दे रहा है, मतलब एग्जामिनर का बेटर बोन कंडक्शन है, इट मीन्स दिस इज द सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। अब बिंग एक और होता है बिंग टेस्ट, कॉमनली यूज नहीं करते हैं हम। कॉमनली तो हम रीनीज वेबर और स्वाबेक टेस्ट ही यूज करते हैं। बिंग टेस्ट में क्या करते हैं कि यदि हम अपने ट्रैगस को ऑक्लूड कर लें, ट्रैगस को ऑक्लूड करके यदि हम इस तरीके से टैपिंग करते हैं अपने यहाँ पर हेड वाले रीजन में, तो हमको ऐसे ट्रैपिंग करते हैं। और जब हम इसको ऑक्लूड कर लेते हैं तो हमको बेटर हेयरिंग सुनाई देती है जब हम ट्रैगस को ऑक्लूड कर लेते हैं, क्योंकि इन्वायरमेंटल नॉइज अब एंट्री नहीं ले रहा है, एयर कंडक्शन नहीं हो रहा है, तो बेटर हर्ड होता है। इसे ही हमें ट्रैगस ऑक्लूड कराना है। और नॉर्मल कंडीशन है या सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, तो इसमें ट्रैगस को ऑक्लूड करने से हमको बेटर हेयरिंग मिलेगी, नॉर्मल में भी और सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। लेकिन यदि कंडक्टिव हेयरिंग लॉस है, तो यदि इसको हम ट्रैगस को ऑक्लूड भी कर लेंगे, तो क्यों अब ट्रैगस को ऑक्लूड करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पहले भी उसको एयर कंडक्शन नहीं हो रहा है, ऑक्लूड कर लिया, अभी भी एयर कंडक्शन नहीं हो रहा है, तो दोनों ही कंडीशन सेम है, तो उसको ये जो हेयर टैपिंग करने पे चेंज नहीं आएगा कोई, तो कोई चेंज नहीं आ रहा ऑक्लूजन में, तो कंडक्टिव हेयरिंग लॉस है। तो दैट इज द बिंग टेस्ट। तो ये ट्यूनिंग फोक टेस्ट हो गया। ट्यूनिंग फोक टेस्ट के बाद जो कॉमनली, अब ये तो सब्जेक्टिव मेथड हो गई, हम पेशेंट पे डिपेंड होते हैं कि वो क्या बता रहा है, उसको सुनाई दे रहा है नहीं दे रहा, आना बंद हो गया नहीं आ रहा, ये सब्जेक्टिव टेस्ट है। अब हम नेक्स्ट टेस्ट जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है, जो सब्जेक्टिव डिपेंडेंट नहीं है, ऑब्जेक्टिव मशीन से फाइंडिंग आ रही है, उसको हम कहते हैं दैट इज ऑडियोमेट्रिक टेस्ट। तो ऑडियोमीटर इज अ डिवाइस और ऑडियोमेट्री इज अ मेथड जिसमें ऑडिटरी एक्विटी मेजरमेंट होता है यूजिंग ऑडियोमीटर। तो इसमें एक इलेक्ट्रॉनिक ऑसिलेटर होता है, इंटेंसिटी डायल होता है, हेडफोन होता है। तो इसमें क्या मेथड होती है ऑडियोमेट्री में? ऑडियोमेट्री में हम फर्स्ट इज प्योर टोन ऑडियोमेट्री। प्योर टोन ऑडियोमेट्री, प्योर टोन क्या होती है? जिसमें कि साइनोसॉइडल वेव्स होती हैं जो सेम फ्रीक्वेंसी की होती हैं, में सेम फ्रीक्वेंसी की वेव है जिनका एम्पलीट्यूड भी सेम है, एक पर्टिकुलर टाइम पे नंबर ऑफ वेव्स जो ट्रांसमिट हो रहे हैं, सेम फ्रीक्वेंसी के सेम वेव्स जो ट्रांसमिट हो रही है, मतलब मान लो कि 15 वेव्स पर सेकेंड या सेम नंबर की वेव्स पर सेकेंड या पर मिनट पर्टिकुलर टाइम में सेम वेव्स जनरेट हो रही है, तो सेम फ्रीक्वेंसी की वेव्स है, दैट इज प्योर टोन ऑडियो। प्योर टोन, तो प्योर टोन ऑडियोमेट्री में हम क्या करते हैं कि यहाँ पे आप में ऑडियोग्राम है, नॉर्मल ऑडियोग्राम उसको बता रही हूँ आपको। तो प्योर टोन ऑडियोग्राम है, इसमें क्या होता है कि एक वर्टिकल एक्सिस पे हेयरिंग लेवल या डेसिबल कितना हेयरिंग लॉस है वो डिनोट होता है, एक्स एक्सिस पे इसमें फ्रीक्वेंसी डिनोट होती है। इसमें हम कैसे मेथड क्या करते हैं, साइलेंट रूम में लेके जाते हैं सब्जेक्ट को। इसमें जो इंटेंसिटी डायल होता है, इससे अलग अलग इंटेंसिटी की फ्रीक्वेंसी की हम साउंड दे सकते हैं, थ्रू द हेडफोन हमें डिलीवरी करते हैं फ्रीक्वेंसी की साउंड, अलग अलग डेसिबल और अलग अलग इंटेंसिटी, अलग अलग फ्रीक्वेंसी की साउंड हम देते हैं। तो हम क्या करते हैं इसमें, सब्जेक्ट को हम साइलेंट रूम में लेके जाते हैं और पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे हम उसको एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी का साउंड डेसिबल हम उसको सुनाते हैं और उससे पूछते हैं कि जब उसको सुनना स्टार्ट हो जाए तो वो हमें बता दे। तो हम एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी लेते हैं, सपोज हमने 125 फ्रीक्वेंसी ली, और हम धीरे धीरे डेसिबल उसको इंक्रीज करते जाएंगे, और जिस पॉइंट पे उसको सुनाई देगा हम वहाँ पे इसको मार्किंग कर लेंगे। मान लो 125 हर्ट्ज पे उसको 10 डेसिबल में सुनाई दिया, तो हम यहाँ पे एक मार्किंग कर लेंगे। 250 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी ली, उसको 10 पे नहीं सुनाई दिया, 20 पे नहीं दिया, उसको 30 पे सुनाई दिया, तो हम यहाँ मार्किंग कर लेंगे। इस तरीके से हम मार्किंग करते जाते हैं और एक ग्राफ बन जाता है, और हमको इससे पता चल जाता है कि इसको किस फ्रीक्वेंसी पे कितने डेसिबल उसकी हेयरिंग है। और यदि ये ग्राफ इस
के बीच में आता है, दैट इज नॉर्मल हेयरिंग। ये 25 से 40 के बीच में यदि आता है, 15 से 40 लिखा है, तो ये माइल्ड हेयरिंग लॉस है। फिर इसके नीचे ये 60 तक है तो ये मॉडरेट हो जाता है। फिर सीवियर हेयरिंग लॉस हो जाता है, प्रोफाउंड हेयरिंग लॉस हो जाता है। इस तरीके से इसमें मार्किंग होती है, बट ऑडियोग्राम कहते हैं इसको। और इसमें एक और होता है कि हम इसमें मार्किंग करते जाते हैं और एक ग्राफ बना लेते हैं। यदि हम राइट ईयर में करते हैं तो हम इसमें मार्किंग जो है वो इस तरीके से सर्कल बना के मार्किंग करते हैं और इसको आपस में मीट कर लेते हैं तो ये ग्राफ समझ आ जाता है। तो ये राइट ईयर के लिए हो जाता है। इस तरीके से मार्किंग करते हैं तो ये लेफ्ट ईयर के लिए हो जाता है। इसकी मार्किंग यदि रेड कलर से है तो ये राइट ईयर के लिए है, ब्लू से है तो ये लेफ्ट ईयर के लिए हो जाता है। फिर हम इसमें एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन उसके लिए अलग अलग मार्किंग करते हैं और दोनों को हम फिर कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पर मैं एक आपको नॉर्मल ऑडियोग्राम दिखा रही हूँ, सॉरी नॉर्मल ऑडियोग्राम नहीं, ये ऑडियोग्राम है नर्व डेफनेस की कंडीशन में। तो न इसमें अगेन यहाँ पे डेसिबल में है और यहाँ फ्रिक्वेंसी में है, एक्स एक्सिस में। तो नर्व डेफनेस की कंडीशन है, यदि पार्शियल नर्व डेफनेस है तो इसमें क्या होता है, बेस ऑफ द कॉक्लिया डैमेज हो जाती है। एजिंग की कंडीशन में भी ऐसा होता है कि बेस ऑफ द कॉक्लिया डैमेज हो जाती है। और हम जानते हैं कि बेस जो है वो हाई फ्रिक्वेंसी साउंड के लिए इम्पॉर्टेंट है, वो वहाँ से हाई फ्रिक्वेंसी साउंड कैरी होते हैं टू द कॉक्लिया एंड ऑडिटरी पाथवे, ऑडिटरी कॉर्टेक्स में। तो यहाँ से बेस वाले साउंड, फ्रिक्वेंसी वाले साउंड, हाई फ्रिक्वेंसी के साउंड सुनाई नहीं देंगे। डेफनेस फॉर हाई फ्रिक्वेंसी साउंड होगा। तो इसमें हमने अगेन मार्किंग करी है। यहाँ पे हमने देखा कि 250 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी दी, 10 डेसिबल पे आया, नॉर्मल आया। 500 1000 पे भी नॉर्मल आया। लेकिन जैसे जैसे हम फ्रिक्वेंसी बढ़ाते जा रहे हैं, हाई फ्रिक्वेंसी, तो ये देख रहे हैं कि ये कम होता जा रहा है, हायर डेसिबल पे उसको सुनाई दे रहा है और इनिशियली लो फ्रिक्वेंसीज पर ठीक सुनाई दे रहा है। तो ये ग्राफ है नर्व डेफनेस का, जिसमें ये रेड से जो मार्किंग है वो बोन कंडक्शन बता रही है, ब्लू से जो मार्किंग है तो वो एयर कंडक्शन बता रही है। यदि बेस ऑफ कॉक्लियर डैमेज है, एजिंग कंडीशन है, हाई फ्रिक्वेंसी साउंड के लिए डेफनेस है, तो बोन कंडक्शन और एयर कंडक्शन दोनों ही हाई फ्रिक्वेंसी के लिए कम हो रहे हैं। फिर नेक्स्ट जो ऑडियोग्राम मैं आपको दिखा रही हूँ, दैट इज द ऑडियोग्राम इन एयर कंडक्शन डिफेक्ट। तो ये नर्व कंडक्शन डिफेक्ट में था, ये एयर कंडक्शन डिफेक्ट है। एयर कंडक्शन डिफेक्ट में क्या हो रहा है, क्योंकि जैसे कि मिडिल ईयर स्क्लेरोसिस हो गई है, ऑटोस्क्लेरोसिस हो गई है, बोन, वहाँ की जो बोन है उसमें फिक्सेशन हो गया है, उनमें साउंड ट्रांसमिट नहीं हो रहा है, एयर कंडक्शन डिफेक्ट है। तो एयर कंडक्शन डिफेक्ट है तो यहाँ पे हम रेड से देख रहे हैं, बोन कंडक्शन तो नॉर्मल रहेगा, लेकिन एयर कंडक्शन की बात करें तो लो फ्रिक्वेंसी साउंड में तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी, तो वहाँ पे इतना, सॉरी, लो फ्रिक्वेंसी साउंड में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। ऑल्दो हायर फ्रिक्वेंसी में उसकी हेयरिंग थोड़ी ठीक हो जाएगी। तो यदि एयर कंडक्शन प्रॉपर नहीं हो रहा है तो बोन कंडक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन एयर कंडक्शन की बात करें हम, तो कंडक्टिव डेफनेस में लो फ्रिक्वेंसी के साउंड तो फिर भी कंडक्ट हो जाएंगे तो उसमें हेयरिंग मिल जाएगी, लेकिन हाई फ्रिक्वेंसी के साउंड में उसकी, उल्टा बोल रही हूँ मैं, कि लो फ्रिक्वेंसी साउंड जो है उसमें उसकी हेयरिंग ज़्यादा डिफेक्ट होगी, वो ट्रांसमिट नहीं हो पाएंगे। हायर फ्रिक्वेंसी देने पे थोड़ा उसका हेयरिंग नॉर्मल हो जाएगा या बेटर हो जाएगा। तो यदि एयर कंडक्शन की बात करें तो ये बोन कंडक्शन दैट इज नॉर्मल, ये लो फ्रिक्वेंसी या एयर कंडक्शन का है, लो फ्रिक्वेंसी में बेटर नहीं है, खराब है, और हायर फ्रिक्वेंसी में थोड़ा बेहतर होता जा रहा है कि हम जैसे जैसे नीचे जाते हैं हेयरिंग लॉस ज़्यादा होता है ना, प्रोफाउंड डेफनेस की तरफ जाते हैं। तो लो फ्रिक्वेंसी में यहाँ डिफेक्ट है हेयरिंग में, हाई फ्रिक्वेंसी में थोड़ा बेटर होता जाता है। दैट इज अबाउट द ऑडियोग्राम, ऑडियोमेट्री। ये प्योर टोन ऑडियोमेट्री थी। इसके अलावा स्पीच ऑडियोमेट्री भी होती है, इसमें हम स्पीच देते हैं, कुछ पर्टिकुलर फोनेटिक साउंड्स उसको सुनाते हैं और धीरे धीरे हम ये डेसिबल में इंक्रीज करते जाते हैं और फ्रिक्वेंसी भी बढ़ाते हैं। पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी में कितने डेसिबल पर उसको सुनाई दिया और वो उसको हम कहते हैं कि रिपीट करे वो। तो वो पर्टिकुलरली फोनेटिक साउंड को यदि डिस्क्रिमिनेट कर लेता है और रिपीट कर लेता है तो हम उसमें मार्किंग करते जाते हैं, तो वो स्पीच ऑडियोमेट्री होती है। उसमें भी यदि इसमें पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पे 500 पे उसका 40 डेसिबल पे आ रहा है तो उसमें भी 40 डेसिबल के आसपास ही होगा, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। वो स्पीच ऑडियोमेट्री होती है। उस स्पीच ऑडियोमेट्री में हम स्पीच
डिस्क्रिमिनेशन स्कोर निकालते हैं, स्पीच रिसेप्शन थ्रेशोल्ड आइडेंटिफाई करते हैं, वो भी एक ऑब्जेक्टिव मेथड होती है स्पीच ऑडियोमेट्री। नेक्स्ट होता है एक ऑडिटरी इवोक्ड पोटेंशियल या कॉक्लियोग्राफी कहते हैं उसको, तो उसके थ्रू भी हम एक काइंड ऑफ हियरिंग टेस्ट है जो कि बेटर हियरिंग टेस्ट है, इलेक्ट्रोकॉक्लियोग्राफी और ब्रेन स्टेम ऑडिटरी इवोक्ड पोटेंशियल। उसमें जो ऑडिटरी पाथवे में कोई डिफेक्ट होता है तो हम ब्रेन स्टेम ऑडिटरी इवोक्ड पोटेंशियल से हम देख लेते हैं कि ऑडिटरी पाथवे में फर्स्ट ऑर्डर, सेकेंड ऑर्डर, थर्ड ऑर्डर, फिफ्थ ऑर्डर तक न्यूरॉन है, तो उसमें कैसी कैसी वेव जनरेट हो रही है, तो किस कौन सी वेव में डिफेक्ट है उससे हमको लीजन समझ में आ जाता है ब्रेन स्टेम का, क्योंकि 5 ऑर्डर न्यूरॉन होते हैं, 5 डिफरेंट टाइप की वेव्स होती हैं। तो दैट इज ब्रेन स्टेम ऑडिटरी इवोक्ड पोटेंशियल और कॉक्लियोग्राफी। So that is also a hearing test. Thank you.